अश्विनी कुमारों के पुत्रों का कोई योद्धा कभी न सानी था। नकुल बड़ा ही मनमोहक और सहदेव बड़ा ही ज्ञानी था। धनुर्धरों के उस काल में दो तलवारें लहराती थीं। देख दोनों का पराक्रम, अधर्मियों की रूहें कांप जाती थीं। अधर्मियों के महिमा मंडन में जगत असली धर्म योद्धाओं को भूल गया। कलयुग का ये समय है बंधु, धर्म के हो प्रतिकूल गया। जब कुरुसेना के वीरों ने नव को असंख्य तीरों से पाटा था, इन्हीं अश्विनी कुमारों ने हर तीर तलवारों से काटा था। जब तीर खत्म होने पर योद्धा युद्ध भूमि से विमुख से हो जाते थे। नकुल सहदेव ही थे जो युद्ध भूमि में अपनी तलवारें लहराते थे। जब रथ विहीन होकर कुछ योद्धा धर्म की दुहाई देते थे, रथ त्यागने पर भी इन वीरों की तलवारों के शोर सुनाई देते थे। रथ ध्वस्त हो जाता है और रणभूमि में ना कोई तीर काम में आता है। तलवारों से शीश काट दे शत्रु का, नकुल जैसा बस वीर ध्यान में आता है। अभिमन्यु का छल से वध करने हेतु जब योद्धा तनिक करते नहीं विचार थे, करुणामय सहदेव ही थे जो रणभूमि में शत्रु का भी करते उपचार थे। मेघों की घटा में घुड़सवारी करता नकुल अभ्यास के अजब विचार से बारिश की हर बूंद काट देता था अपनी तलवार की धार से। शस्त्र विद्या में परशु लाकर युद्ध नीति को दिए नए आयाम थे। युद्ध भूमि में परशु से लड़ने वाले केवल सहदेव और गुरु परशुराम थे। बचन के पक्के सहदेव अकेले 10-10 से टकराते थे। दुशासन और शकुनी जैसे तो उनके नाम से ही कतराते थे। अंतिम दिन तक रणभूमि में दोनों का पराक्रम जारी था। नकुल तो ऐसा योद्धा था जो मामा शल्य पर भी भारी था। इतिहास भूला है उस नकुल को जिसने पश्चिम में युद्ध बड़े घमासान किए। भीमसेन की प्रतिज्ञा की खातिर रणभूमि में दुशासन को प्राण दान दिए। राजसूय का जब हुआ समय तब सहदेव को दक्षिण जाना था। सहदेव का अतुल्य सामर्थ्य तब चिरंजीवी विभीषण ने भी पहचाना था। बल बुद्धि और रण कौशल बस उसी योद्धा ने पाया है जिसने लक्ष्मण शत्रुघ्न या नकुल सहदेव के जैसे भाइयों की सेवा में समय बिताया है। पढ़कर मुगलों का इतिहास आज भाई भाई का दुश्मन है। दो मुट्ठी जमीन की खातिर घर घर में महाभारत का रण है। अरे हिंदू इतिहास में झांक कर देखो, करुणा से भर जाओगे। नकुल सहदेव या भरत शत्रुघ्न भाइयों का प्रेम ही पाओगे। इतिहास गवाह है जब जब अपनों ने अपनों पर शस्त्र उठाया है, तब तब गिद्धों ने भारत भू पर आकर हमें नोच नोच कर खाया है। जिस दिन सारा द्वेष त्याग कर हम भाई पांडव से बन जाएंगे, अमिट प्रेम की पराकाष्ठा से फिर से सतयुग ले आएंगे, फिर से सतयुग ले आएंगे।